قرآن پاک میں سورہ روم میں غلبۃ الروم، غلبۃ الروم کے حوالے سے جو سورہ روم میں آیتیں آتی ہیں وہ پرشین اور رومن امپائرز کے آپس کے تصادم کے حوالے سے. قرآن پاک میں یہ لکھا ہوا ہے کہ رومیوں کی اور ایرانیوں کے آپس میں تصادم ہوتا ہے، اس کے نتیجے میں رومیوں کو شکست ہوتی ہے، لیکن کچھ عرصے کے بعد رومن دوبارہ اپنے آپ کو ری آرگنائز کر کے حملہ کریں گے. ایک پریڈکشن ہے، ایک پیشن گوئی ہے قرآن میں، اور اس وقت ایرانیوں کو شکست ہوگی اور مسلمان خوش ہو جائیں گے. قرآن پاک میں اس رومن اور پرشین امپائر کی آپس کی جنگوں کو، آپس کے تصادم کو، جو اس وقت کی دو سپر پاورز اور کئی ہزار سال سے قائم، یعنی دنیا کے جتنے بھی بڑے راستے تھے، دنیا کے جتنے بڑے بر اعظم تھے، مشرقی وسطی تھا اور یورپ اور مشرق کی طرف ایران سے لے کر خراسان اور ہند کی سرحد تک، یہ تمام علاقے ان دو بڑی ریاستوں میں تقسیم ہوئے تھے. اور قرآن پاک میں خاص طور پر اس واقعے کا ذکر کرنے کا مقصد یہ تھا کہ مسلمان عالمی سطح پر ہونے والی تبدیلیوں، جیو اسٹریٹجی اور جیو پالیٹکس، اور گلوبل سپر پاور کنفرنٹیشن سیناریو، یعنی جو دو عالمی طاقتیں آپس میں تصادم کرتی ہیں تو اس کے نتیجے میں کیا حالات اور واقعات جنم لیتے ہیں، مسلمانوں کے ایمان اور دین کا حصہ بنا دیا گیا قرآن میں ذکر کر کے کہ مسلمان اس کو مانیٹر کریں. دوسری طرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بشارتیں عطا فرما دی. ایران کے خسرو پرویز نے، ایران کے بادشاہ نے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک حضور کا خط پھاڑ کے پھینکا، اس وقت فرما دیا گیا تھا کہ چند عرصوں میں، کچھ عرصے میں اس کی ریاست بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گی. پھر حضرت سراقہ جب ہجرت کے راستے پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا ابوبکر صدیق کے پیچھے آئے، اس وقت حضور نے حضرت سراقہ کو بشارت دی کہ کسرہ کے کنگن تمہارے ہاتھوں میں دیکھے جائیں گے، اور تمہارا اس وقت کیا حال ہوگا کہ تم کسرہ کے کنگن اپنے ہاتھوں میں پہنو. یہ بشارت بھی بالکل واضح تھی. پھر قسطنطنیہ کی حدیث، جس میں قسطنطنیہ کے فتح ہونے کی بشارت آپ نے دی. اور اس طرح کے بہت سارے ایسے واقعات اور حالات تھے کہ مسلمانوں کو ایمان کی حد تک یقین تھا کہ کچھ عرصے میں مسلمان پرشین اور رومن امپائر سے ٹکرائیں گے بھی، اور انشاءاللہ ان کو مغلوب بھی کر لیں گے. اب ایک بات رکھ یہاں ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے، دیکھیں یہ ایک جنگی قانون کا بنیادی پہلو ہے کہ جب آپ ایک ملک کسی دوسرے ملک پر حملہ کرنے جاتا ہے، ایک تعرض کرتا ہے، ایک اگریسو پالیسی ہوتی ہے، ایک انویژن ہوتی ہے، تو کم از کم جو فورس ریشو ہے وہ 5:1 یا 3:1 ہونا چاہیے، کہ کم از کم آپ کی فوجیں 5 گنا زیادہ ہیں دشمن کی فوجوں سے یا 3 گنا زیادہ ہیں دشمن کی فوجوں سے، تاکہ اس کے دفاع کو روندنے کے بعد آپ کے پاس اتنا ریزرو ہو کہ آپ اس ملک پر قبضہ کر سکیں. دنیا کی تمام فوجیں اسی قانون پر عمل کرتی ہیں کہ ان کے مطابق جب تک کہ اسٹریٹجک ریزرو آپ کا بہت زیادہ نہ ہو، آپ ایٹ لیسٹ 5:1 اوور ویلمنگ ریشو سے طاقت آپ کے پاس نہ ہو، آپ دوسرے ملک پر حملہ نہیں. رومن اور پرشین آرمی پر بھی یہی قانون اپلائی کرتا تھا. ان کے نزدیک فوجی برتری، عددی برتری، عسکری برتری بہت اہمیت کی حامل تھی اس بات کا فیصلہ کرنے میں کہ میدان جنگ میں فتح یا شکست کس کے نصیب میں. ان کے تمام جنرل، وہ تمام ان کی فوجی حکمت عملی بنیاد اسی بات پر کرتی تھی کہ عددی برتری کس کے پاس ہے، فوجی ہتھیار، فوجی ساز و سامان اور ہتھیار کس کے پاس. رومن تو پرشین دونوں. دوسری بات یہ کہ جس طرح قرآن پاک میں ذکر کیا گیا تھا کہ رومن اور پرشین امپائر آپس میں لڑ لڑ کر اس قدر ایک دوسرے کو تباہ برباد کر چکی تھی کہ دونوں امپائر شدید مار کھا چکے تھے آپس میں ایک دوسرے کے ہاتھوں. پچھلے کئی برس سے ان کی آپس کی پورے جنگیں چل رہی تھیں. ایک اور فیکٹر جو پرشین امپائر کے حوالے سے تھا کہ وہاں تباہی ملوک کی پھیلی، ان کا مرکز کمزور ہو گیا تھا، ان کے صوبے بکھر گئے تھے، اور اس بات کے باوجود کہ پرشین آرمی بہت بڑی فورس کے طور پر وہاں پھر بھی موجود تھی، لیکن ان کے مرکز کمزور ہونے کی وجہ سے جو ڈیسیشن میکنگ تھی، جو ایک مضبوط ایک امپائر کو اکٹھا رکھنے کی جو صلاحیت تھی ایرانی سلطنت کی، وہ کمزور ہوتی جا رہی تھی. سیدنا ابوبکر صدیق کے دور میں پہلی مرتبہ، یعنی پہلے سے فتنہ ارتداد کو جب خاتمہ کیا گیا، جو مرتد ہو گئے تھے لوگ اور قطار دینے سے انہوں نے انکار کیا تھا، ان کی سرکوبی کے بعد جزیرہ نما عرب میں اسلام مکمل طور پر غالب ہو. مگر اس وقت تک مسلمانوں نے کوئی ملٹری ایکسپیڈیشن یا کیمپین عرب سے نکل کے جزیرہ نما عرب سے باہر جا کے پرشین اور رومن امپائر کے خلاف نہیں، اور اس کے لیے غیر معمولی فراست، غیر معمولی تدبر اور غیر معمولی جرت کی ضرورت. اور ظاہر ہے پھر اس کام کے لیے اگر ایک ایکسپیڈیشن بھیجنا تھا ایک غیر ملک میں، ایک ایسی امپائر کے سامنے جو کئی ہزار سال سے شروع ہوئی تھی ایرانیوں کے مقابلے میں،
उसके लिए सैयदना खालिद से बेहतर इंतजाम कोई नहीं हो सकता था। मैदान जंग में सैयदना खालिद बिन वलीद को उनके नारे से पहचाना जाता था। उनका जो जंगी नारा था वो ये था कि मैं एक गैरतमंद जंगजू हूं, मैं अल्लाह की तलवार हूं, मैं खालिद बिन वलीद। जो उनको एतमाद था, जो कॉन्फिडेंस था, वो कुछ साइकोलॉजिकल और स्पिरिचुअल बातों की वजह से था, अपनी मिलिट्री प्लानिंग की वजह से नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के मौके पर बिशारत दे दी थी मुसलमानों को कि ईरान और रोम मुसलमान फतह कर लेंगे। ये बिशारत जब आपको पहले दे दी जाए, ईरान तो आपने फतह हर हाल में करना ही है, नतीजा पहले बता दिया। उसके बाद सैयदना खालिद इब्न वलीद को सैफुल्लाह का लक़ब दे दिया गया, यानी ये वो तलवार की जो मैदान जंग में तबूत नहीं सकती। और फिर सैयदना खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हुजूर के कुए मुबारक के बाल अपनी टोपी में सी लिए और अपने आहनी खोद के नीचे वो टोपी आप हमेशा पहना करते। एक मरतबा जब ईरानी सिपा सलार के साथ इनकी निगोसिएशन हो रही थी जंग शुरू होने से पहले, तो उस ईरानी बात सिपा सलार ने इनसे कहा कि आप हमसे क्यों लड़ते हैं, हमारी तलवारों में तो ऐसा जहर बुझा हुआ है, ऐसा जहर लगा हुआ है कि जो जिस्म को भी छू जाए तो उसको गला के खराब कर देगा। तो सैयदना खालिद बिन वलीद ने वो जहर की शीशी ली और ये मशहूर दुआ पढ़ी, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला युदुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समाअ वहुव समीउल अलीम, और जहर पी गए और आपको कुछ नहीं हुआ। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु को जब भेजा जाता है ईरान पर हमला करने के लिए या इराक पर हमला करने के लिए, जो ईरानी सल्तनत के तहत था, वो जो कुछ करते हैं उसके बाद, उससे पहले हरबी तारीफ में, जंगी तारीफ में वो चीज इससे पहले कभी नहीं की गई। उन्होंने तमाम जंगी कवानीन नए लिखे,
यानी आज तक 1400 साल गुजरने के बाद दुनिया हजरत खालिद बिन वलीद की जंगों से सबक सीखती है, क्योंकि उन्होंने वो तमाम कवानीन तोड़ दिए जो उससे पहले दुनिया में राय थे। यानी जब मुसलमानों ने हमला किया पर्शिया के ऊपर, पर्शियन एम्पायर पे, इराक उनका प्रोविंस था, तो जो भी फौज उनके मुकाबले पर आती थी वो कम अज कम 5 गुना बड़ी होती। इस बात ये बात कि अददी बदतरी इतनी होनी चाहिए कि हमलावर फौज 5 गुना ज्यादा हो, जिस फौज पर हमला किया जा रहा था वो 5 गुना ज्यादा होती। जो जंगी हुकूमत अमली ईरानी डिप्लॉय करते थे हमेशा एक किस्म के जंगी हुकूमत अमली सैयदना खालिद की तरफ से डिप्लॉय की जाती थी, जिससे ईरानी ना वाकिफ थे ना मानूस, यानी ईरानी आदि थे इस बात के सफ दर सफ फ्रंटल असॉल्ट के जरिए बराह रास्त फौजों के तसादम में जंग की जाए, जबकि सैयदना खालिद एम्बुश के जरिए, ग्रेडा टैक्टिक्स के जरिए, मोबाइल वॉरफेयर के जरिए, फ्लैंकिंग अटैक्स के जरिए और डिसेप्शन के जरिए दुश्मन को धोखा दे, उसको कंफ्यूज करके, उसको डिसओरियंट करके, उसको थका के उसके साथ तसादुम किया करते। यानी जहां तक जाहरी जंगी हुकूमत अमली का भी ताल्लुक है, वो इतनी गैर मामूली थी कि सल्तनत ईरान ने, सल्तनत फारस ने अपने आला तरीन जर्नैल आपके मुकाबले पर ईरान को बचाने के लिए भेजे, लेकिन सिर्फ चंद माह के अरसे में पूरा इराक सैयदना खालिद ने तलवार के जोर पर फतह कर लिया। और फिर इससे अगली बात हम आपको बता रहे हैं, यहीं पर बात काफी नहीं है, फिर भी जंगे हुआ करते हैं, जो तमाम इराकी कैंपेन्स की जंगे हैं, चाहे जंग ज़ाते फलासल है या उसके बाद होने वाली जितनी भी, उसमें जो कैजुअल्टी रेशो था वो इतना गैर मामूली हुआ करता था कि अपने दंग रह जाते। यानी एक तरफ पूरी पर्शियन आर्मी है, एक तरफ ये रैग टैग फटे पुराने कपड़ों में एक वॉलंटियर मिलिशिया आर्मी है जो जज्बे जहाज से सिर्फ सरचार होकर जाती है और तमाम जंगी कवानीन तोड़ रही है, ये क्योंकि ना इसके पास वसायल है ना आदती बदतरी है, और ये एक ऐसी जगह पर जाकर जंग करने की कोशिश कर रहे हैं जहां पे इनकी सप्लाई लाइन भी बहुत ज्यादा एक्सटेंड हो जाती है, एक्सटीरियर लाइन पर आप ऑपरेट कर रहे हैं, दुश्मन होमग्राउंड पे काम कर रहा है, लिहाजा तमाम जंगी कवानीन तो यहां टूट चुके हैं।
इसके बाद जब जंग होती है तो नतीजा क्या होता है, यानी जंगों में हाल ये होता है कि जब पर्शियंस के साथ जंग होती है तो एक जंग में 50,000 मारे जाते हैं और मुसलमान 400 शहीद होते हैं। यानी रिलेशनशिप भी यहाँ पर अकल को दंग कर देने वाला है कि जंगी वसाइल पूरे नहीं है, आप होम ग्राउंड में नहीं हॉस्टाइल टेरिटरी में जंग कर रहे हैं, आपके पास वसाइल पूरे नहीं है, और उसके बाद जब जंग होती है तो इतना गैर मामूली नतीजा निकलता है कि दुनिया की तमाम जंगी हिकमत अमली यहाँ फिर फेल होकर रहती है। अब हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ये जंगी हिकमत अमली, रोमन और पर्शियन एम्पायर का ये हाल, इनके अपने अंदर पर्शियंस में तवायफुल मुलूकी और मुसलमानों की वो गैर मामूली कुव्वत और ताकत जिसके अंदर जैसे हमने जिक्र किया कि रूहानी पहलू बहुत ज्यादा शामिल, और सैयदना खालिद बिन वलीद को सैफुल्लाह का जो लकब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से दिया गया था उसकी रूहानी ताई जितनी थी कि जो कुछ उसके बाद हो रहा था वो किसी जंगी कानून और कायदे के तहत नहीं हो रहा था, इतना गैर मामूली था कि उसको किसी तरह उस वक्त का कोई एनालिस्ट, कोई जनरल, कोई स्ट्रेटेजिस्ट, कोई हुक्मरान या कोई बादशाह एनालाइज नहीं कर सकता था कि इस खतरे को जो जज़ीरा-नुमा अरब से निकलकर पर्शियन और रोमन एम्पायर पर हमला कर रहा है इसका मुकाबला कैसे किया जाए। फिराज की जंग जो कि इराक की आखिरी जंग थी, इराक कैंपेन की आखिरी बड़ी जंगों में शामिल हुई, ये वो जंग थी कि जब ईरानी एम्पायर की हदें रोमन एम्पायर से मिल रही थी जिस जगह पे जाके, और मुसलमानों का थ्रेट जब कॉमन महसूस हुआ रोमन और पर्शियन एम्पायर को तो दोनों ने अपनी फौजें इकट्ठी कर दी। ये पहला मौका था फिराज की जंग में कि रोमन और पर्शियन एम्पायर एलाइज बनकर एक दूसरे के साथ एलाइज और इत्तेहादी बनकर मुसलमानों के खिलाफ आए, और अल्लाह के फजल से सैयदना खालिद ने इन दोनों के कंबाइंड लश्कर को जबा किया। आइए इस हालात में हम थोड़ा सा सीरिया का यानी वो शाम का भी जायजा लेते हैं। शाम एक गैर मामूली हैसियत रखता था बाइजेंटाइन एम्पायर, शाम जिस तरह आज हम जानते हैं सीरिया उस तरह उस जमाने में शाम नहीं था। उस जमाने में मुल्क शाम जो था उसके अंदर जॉर्डन आज का, उसके अंदर बैरूत इन लेबनान और फलस्तीन अलकुद शरीफ, ये सारे इलाके मुल्क शाम में शामिल हुआ करते थे। और अगर आप एक चीज नोट करें कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश बैतुल मकदस यरूशलम में, और जिसकी वजह से तमाम ईसाई दुनिया के लिए बैतुल मकदस की वही हैसियत है जो मुसलमानों के लिए मक्का और मदीना की हुआ करती, और जब से ईसा अलैहिस्सलाम का ज़ुहूर हुआ उस वक्त ये तमाम इलाके रोमन एम्पायर के कंट्रोल में, रोमन एम्पायर इंसानों को कंट्रोल किया करती थी, चाहे वो रोम से कंट्रोल करे, और उसका एक और सेगमेंट ईसाई हुकूमत जो बाइजेंटाइन हुकूमत थी जो कि कॉन्स्टेंटिनोपल से कुस्तुनतुनिया से हुकूमत किया करती थी, और ये सारे इलाके इसके सूबे हुआ करते। इस सूरत हाल में चंद सौ साल के बाद ईसा अलैहिस्सलाम के ईसाइयत लेकर आने के बाद रोमन एम्पायर ने ईसाइयत कबूल कर ली, और नतीजा यह हुआ कि ये तमाम इलाके फिर ईसाई बने। उस जमाने में जब खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला ने अपनी मिलिट्री एक्सपीडिशन इराक में शुरू की और उसके बाद हजरत बकर सदीक ने उनको शाम जाने का हुक्म दिया, उस वक्त की जंगी हिकमत अमली और हालात ये थे कि शाम रोमन एम्पायर, रोमन बाइजेंटाइन एम्पायर का सूबा था, रूमी कहलाते थे, और बुनियादी तौर पर जितने कमांडर्स थे वहां पर वो तमाम यूरोप से आया करते थे। यानी एक गैर मामूली बात यह है कि अगर हम इसको आज की परस्पेक्टिव में एनालाइज करें तो जो कुछ इस वक्त मुसलमानों और रोमन्स के दरमियान में हुआ वो पहली बड़ी सलीबी जंग थी। यानी वो एक तरफ वो तमाम क्रुसेडिंग आर्मी शाम में मौजूद थी, और बजात खुद हरकुल यानी हरकुलियस जिसका नाम था, जो कॉन्स्टेंटाइन था, जो ही वॉज दी किंग ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल, जिसका मरकज कॉन्स्टेंटिनोपल था, कॉन्स्टेंटिनिया था, वो बजात खुद मौजूद था शाम में और अपनी तमाम फौजों को कमांड कर रहा था, और उसके जो सूबे आर्मेनिया से लेकर यूरोप तक फैले हुए थे उनके तमाम कमांडर्स और उनकी फौजें शाम में मौजूद थी। यानी इसमें यूगोस्लाव के लोग भी मौजूद थे, आर्मेनियंस भी मौजूद थे, फ्रेंकिश यानी यूरोप के लोग भी, जिसके अंदर अंग्रेज और फ्रेंच और जर्मन और दूसरे ये तमाम कौमें जो बाद में सलीबी जंगों की सूरत में भी ये तमाम कौमें दोबारा बैतुल मकदस शरीफ को आजाद कराने के लिए आई थी। इस वक्त जब सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी फौजों को रवाना किया, हरावल दस्ते भेजे शाम में, जबकि खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु इराक में कैंपेन करके उस पर कब्जा कर रहे थे, उस वक्त पूरा शाम बुनियादी तौर पर मकामी आबादी तमाम की तमाम या ईसाई थी, या उसमें अरब थे, या उसमें मजूसी थे पारसी, या बुनियादी तौर पर वो लोग आबाद थे कि जो बाजगुजार थे, रियाया थे कॉन्स्टेंटाइन की एम्पायर। अब इस सूरत हाल में आप ये देखिए कि जब खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु को भेजा जाता है, उससे पहले जो दस्ते मुसलमानों के पहले पहुंच चुके थे उनमें जलील कदर सहाबी हजरत अबू उबैदा इब्न जर्रा
رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اشرہ مبشرہ میں شامل ہیں وہ بھی ایک دستے کی کمان کرتے ہوئے شام میں موجود ہیں. مختلف سمتوں سے مسلمانوں کے کئی دستے تھے جو مختلف علاقوں میں موجود تھے, اور ان کے مقابلے پر کانسٹنٹائن نے, ہرقل نے اپنی بہت بڑی فوج اکٹھی کرنا شروع کر دی, اور خطرہ یہ ہونے لگا کہ مسلمانوں کے جو دستے بکھرے ہوئے ہیں پورے شام میں, اس کی اسٹریٹجی یہی تھی کہ مسلمانوں کے دستوں کو آپس سے ملنے نہ دیا جائے اور ایک ایک ڈیٹیچمنٹ کو, ایک ایک بریگیڈ کو اپنی جگہ پہ آئسولیٹ کر کے تباہ کر دیا جائے. اس کی اسٹریٹجی یہ تھی کہ بہت بھاری فوج کے ساتھ وہ آئے اور آپس کے راستے, درمیانی راستوں کو منقطع کر کے, وہ بیدر اپنی جگہ کے ڈیٹیچمنٹ بریگیڈ ایک طرف رہ جائے گا, دوسرے صحابہ کی ڈیٹیچمنٹ بریگیڈ دوسری طرف رہ جائیں گے, اور بیچ کے راستوں کو منقطع کر کے وہ ایک ایک بریگیڈ کو گھیر کر تباہ کرتا چلا جائے گا. خالد اس وقت عراق میں, اور عراق سے جب وہ مسلمان کے جو شام گئے تھے اور گھیرے میں آ گئے اور ان کو مدد کی ضرورت پڑی, تو سیدنا ابوبکر صدیق نے ایک خط لکھا سیدنا خالد کو اور ان کو حکم دیا کہ فوراً ان مجاہدین کی مدد کے لیے عراق کا محاذ دوسرے صحابہ کے حوالے کریں, اور اب شام کی مہم سیدنا خالد کو دی جا رہی تھی. سیدنا خالد کو جب یہ خط پہنچتا ہے تو دوبارہ ایک ایسا وہ کام کرتے ہیں جو تمام جنگی حکمت عملی کے تحت ناممکنات میں سے نہ کیا جا سکتا ہے, نہ ریکمینڈیڈ ہے, نہ اور نہ ہی کوئی ملٹری اسٹریٹجسٹ اس کو کرنے کا سوچ سکتا ہے. عراق سے شام جانے کے دو راستے, ایک راستے کے اوپر رومن قلعے بنے ہوئے تھے, وہ ذرا خطرناک ہوتا, دوسرا راستہ طویل تھا, اور تیسرا راستہ ریگستان سے گزرتا تھا, لیکن وہ ایسا راستہ تھا کہ جس پہ کوئی فوج, کوئی شخص گزر نہیں سکتا تھا, کہ پانچ دن بغیر پانی کے گرمی میں راستہ بھولنے کا اندیشہ, اور اگر راستہ بھول جائے تو موت یقینی. سیدنا خالد اس راستے سے صرف ایک گائیڈ کو ساتھ لے کر اپنی فوج کو لے کر نکلے ہیں, اور غیر معمولی طور پر ایک ایسا کام کیا ہے جو اس سے پہلے عرب تاریخ میں, مصر کی تاریخ میں, شام کی تاریخ میں, عراق کی تاریخ میں کبھی نہیں کیا گیا. اس ریگستان کو ایک فوج نے عبور کیا ہو جب موت یقینی تھی, تمام بھیجنے والے یہ جانتے تھے کہ خالد پار نہیں کر سکیں گے. خالد کی طبیعت کو ایمان کی حد تک یقین تھا کہ شام ان کے ہاتھ سے فتح ہوگا, اور ان کو معلوم تھا کہ یہ ریگستان ان کا راستہ نہیں روک سکے گا. وہ جس وادی سے گزر کر گئے آج تک اس وادی کو سنیۃ العقاب کہا جاتا ہے. سنیۃ العقاب خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ شاندار کارنامہ تھا کہ جو تاریخ اسلامی میں, جنگی تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی, کہ جس طرح آپ عراق کی مہم سے شام کی طرف گئے. شام میں سب سے پہلے سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو عبیدہ ابن جرہ سے رابطہ قائم کیا, اور ان کی فوجیں آپس میں ملتی ہیں, اور ان کا آپس میں, جس کو آج کل کی زبان میں کہتے ہیں کہ دو مسلمان بریگیڈ, دے لنکڈ اپ, ان کی لنکنگ اپ ہوتی ہے, اور اب بیٹھ کے جنگی حکمت عملی تیار کی جاتی ہے. یہ حکمت عملی بنائی گئی کہ تمام مسلمان فوجیں بالفور اپنے آپ کو اکٹھا کریں, تاکہ اکیلے اکیلے دشمن کے نرجے میں آنے کے بجائے ایک اکٹھا ہو کر ایک بڑی فوج تشکیل دی جائے, اور جو براہ راست رومن امپائر کے قلب پہ حملہ کرے, یعنی دمشق پہ قبضہ کرنے کی کوشش کرے. اگر دمشق فال ہو جاتا ہے تو اس کے بعد شام پر قبضہ کرنا بہت آسان تھا. یہ بڑے بڑے صوبے جو وہاں پہ موجود تھے, ایک دمشق تھا, ایک بڑا شہر جو تھے دمشق تھا, دوسرا بیت المقدس شریف تھا, انطاکیہ تھا, تمام وہ جو سمندر کے ساتھ ساتھ جو آج کل کے لبنان اور بیروت کے آس پاس کے علاقے ہیں, وہ تمام بڑے بڑے قلعے اور شہر موجود تھے. بہت بڑا مرکز تھا یہ بائزنٹائن امپائر کا, وہ اس کو اپنی پرائز کراؤن آف دی امپائر کہا کرتے تھے, اور اتنا خوبصورت صوبہ تھا یہ کہ پورے بائزنٹائن امپائر میں اس سے زیادہ خوبصورت صوبہ ان کے پاس کوئی نہیں تھا, اور ظاہر ہے وہ بہت جیلسلی اس کو گارڈ کرنے کے لیے تھے. پلان یہی کیا گیا, پہلے مسلمانوں نے چھوٹی چھوٹی جھڑپیں ہوئی, بصرہ کے شہر پہ قبضہ ہوا, چند ایک چھوٹے چھوٹے قلعوں پہ قبضہ کیا گیا, لیکن اس کے بعد مسلمانوں نے اپنا محاصرہ دمشق یعنی دمشق گرد لگایا, اور انتظار کرنے لگے کہ کسی طرح اس پر قبضہ کیا جائے. جب دمشق کا مسلمانوں نے محاصرہ کیا ہوا تھا, اسی وقت مسلمانوں کو خبر یہ ملی کہ جو وہاں کے رومن بادشاہ نے, ہرقل نے, اپنی فوجوں کو اس طرح ری آرگنائز کیا ہے کہ وہ مسلمانوں کو پشت سے گھیرنا چاہتا ہے, اور اجنادین کے مقام پر ان فوجوں کو جمع کیا جا رہا ہے. مسلمانوں نے جب یہ دیکھا کہ دمشق کا محاصرہ طویل ہو رہا ہے, تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے اپنی تمام فوجوں کو وہاں سے لیا اور واپس نکلے حضرت ابو عبیدہ ابن جراح کے ساتھ, اور اپنی فوجوں کو اجنادین کے مقام کی طرف بڑھنا شروع کیا کہ جہاں پر ان کی بہت بڑی فیصلہ کن جنگ ہونے والی ہے. لیکن اس سے پہلے غیر معمولی بات ہے, مسلمانوں کا جو کیمپ, مسلمانوں کا جو لشکر وہاں سے واپس نکلا ہے, اس کے آخر میں عورتوں کے خیمے, اور مسلمان اور سیدنا خالد بن ولید اپنی فوجوں کے ساتھ جب ذرا آگے نکل گئے تو رومن اس قلعے سے نکلے, دمشق کے قلعے سے باہر آئے, اور تقریباً 6,000 سواروں نے مسلمان عورتوں کے خیموں کو گھیر لیا. رومنز نے مسلمان خواتین کے خیموں کو گھیر لیا,
उसमें हजरत खौला ने, जो हजरत जर्रार की बहन थी, उन्होंने तमाम मुसलमान खवातीन को हिम्मत दिलाई और उन्होंने खेमों की लकड़ियां और डंडे और चोबे निकालकर रोमन से मुकाबले के लिए तैयार हो गए। और रोमन का ख्याल यह था, 6,000 रोमन कैवलरी के सिपाहियों का ख्याल यह था कि मुसलमान औरतों को जिंदा गिरफ्तार करके दमिश्क में ले जाएंगे। खालिद बिन वलीद को जब आगे की इत्तला मिली कि औरतें घेरे में आ गई और ये कयामत टूट पड़ी है, कुफार को अंदाजा नहीं था कि उन्होंने एक खालिद बिन वलीद जिनकी गैरत का सवाल कि मुसलमान औरतें रोमन से कब्जे में जाने वाली, और दूसरी तरफ हजरत जर्रार का चलान जिनकी बहन फंसी हुई और बाकी बहनों के साथ, रोमन को अंदाजा नहीं हुआ कि व्हाट हिट देम। आप यकीन करेंगे कि इस तरह से बिजली गिराई है खालिद बिन वलीद और हजरत जर्रार और चंद साथियों ने, उनके पूरा काफिला आगे जा चुका था, ये वापस पलटे थे थोड़ी सी डिटैचमेंट के साथ। 6,000 रोमन में से सिर्फ 100 जान बचा के भाग, बाकी सारे उसी मैदान में लड़े। जैसे हमने बात की कि सीधा खालिद बिन वलीद हल्का हाथ रखने का कायल था, जब तलवार निकालते थे जब तक 1,000-2,000 गर्दने ना उतार लेते सुकून उनको, और ये वो दहशत थी जो पूरे रोम में इनके आने से पहले फैल चुकी थी, क्योंकि इनकी ये सारी कारनामे जो कि इराक में कर चुके थे सीधा खालिद के शाम पहुंचने से पहले, यहाँ के एक एक शामी को, एक एक रूमी को ये वाकया मालूम। अजनादीन की लड़ाई पहली बड़ी लड़ाई थी कि जो मुसलमानों और रोमन के दरमियान, यहाँ पे भी फोर्स रेशो देखिए, 1,00,000 रोमन थे। रोमन ने भी पे अपना हरावल दस्ते, हरावल फौज भेजी थी, उनका ख्याल था कि 40,000 के मुसलमानों को, जो तमाम शाम से मुसलमान डिटैचमेंट ब्रिगेड जमा हो गए थे, तो 40,000 का दस्ता बना था और रोमन 1,00,000 की तादाद थी। जाहिर है जैसे हमने अर्ज किया कि रोमन को अभी तक मुसलमानों से कभी ऐसा वास्ता नहीं पड़ा था कि वो मुसलमानों की जंगी हिकमत अमली को समझ सकते या उनकी वॉर मिलिट्री स्ट्रैटेजी देख सकते। तो खालिद का उन्होंने नाम जरूर सुना था, लेकिन खालिद को मैदान जंग में ऐसा इस तरह देखा नहीं था। वो 6,000 जो दमिश्क के बाहर खालिद को मिले थे उसमें से शायद ही कोई जिंदा बचा था कि जो बाद में कहानियां सुनाता जाता। अब इस कैफियत में जब जंग शुरू होती, अब वही सारी टैक्टिक्स और स्ट्रैटेजी जो रोमन सीख कर आए थे अपनी एक कई हजार साल की तारीख में जंगी हिकमत अमली, उसके तमाम कवानीन वहां टूट रहे थे। जो हमलावर फौज थी वो सिर्फ 40,000 थी, ये 1,00,000 थे। हमलावर फौज एक्सटीरियर लाइन से ऑपरेट कर रही थी, वो होम ग्राउंड पे थे। हमलावर फौज के पास कोई भारी हथियार नहीं थे, इनके पास मंजनीकें भी थी, आर्मर भी था, यूनिफॉर्म भी थे, तमाम दर्रे बख्तर भी थे, सर से लेकर पांव तक खोद में भी और लोहे में फौलाद में डूबे हुए सिपाही भी थे, नाइट थे, और मुसलमानों के पास हल्की तलवारें, लाइट कैवलरी की तलवार नहीं थे पास। और जब जंग अजनबी खत्म हो गई फिर वो गैर मामूली बात, 70,000 रोमी कत्ल होते, 450 मुसलमान, इसको किस तरह समझा। अजनादीन की जंग के बाद मुसलमान अब इस काबिल थे कि पूरे शाम के मुख्तलिफ इलाकों में फैले और बराह रात दुश्मन को चैलेंज करना सीखते। ये बहुत बड़ी शिकस्त थी रोमन के लिए, लेकिन अभी उनके पास रिजर्व बाकी, बड़े बड़े शहर दमिश्क उनके पास था, बैतुल मकदस उनके पास था और उनके बड़े गैरिजन थे। और अब उनको होश आया पहली दफा जब उन्होंने खालिद के हाथों इस तरह उनका मैसेकर किया गया, इस तरह तकरीबन तबाह बर्बाद कर दी गई पूरी रोमन आर्मी। अब उनको एहसास हुआ इसको सीरियस लेना पड़ेगा, इन्होंने पूरे एम्पायर से फौजें बुलानी शुरू की। आर्मीनिया का बादशाह महान खुद अपनी फौज लेकर पहुंचा, फ्रैंक्स पूरे यूरोप से फौजें आई, स्लाव जैसे हमने अर्ज किया युगोस्लाविया और स्लाव के इलाकों से लोग आए, अपने अपने उनके बादशाह अपनी अपनी फौजों को लेकर पहुंचे और खुद हरकुलियस अपनी फौज के साथ खुद वहां मौजूद था और बड़े बड़े कमांडर्स और जनरल्स के साथ उसने दोबारा इस जंग की बड़ी भरपूर तैयारी शुरू की। मुसलमानों को मालूम था अब मजीद जंगें आगे खुरेज आने वाली हैं, लेकिन जितनी खुरेज जंगों ने आगे आना था अक्सर मुसलमान जो कि मक्का और मदीने से आए थे उनको खुद भी उसका एहसास नहीं था। दमिश्क में मुसलमान फौजों को दो हिस्सों में तकसीम किया गया, एक तरफ सैयदना खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और एक तरफ हज़रत अबू उबैदा इब्न जर्राह। दमिश्क के लोगों को यकीन था कि किला उनकी हिफाजत कर लेगा और वो किसी तरह भी सुलह की शराइत पर आमदा नहीं हो रहे। अब इस कैफियत में हज़रत खालिद बिन वलीद महासरा खासा तवील चला और खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को एक मौके पर यह मौका मिल गया कि आप दमिश्क शहर के अंदर दाखिल हो जाए। जब आप दमिश्क शहर के अंदर दाखिल होते हैं और लोगों को मालूम होता है कि खालिद दाखिल हो गए, तो शहरी जिनको अच्छी तरह मालूम था कि एक तरफ खालिद हैं दूसरी तरफ अबू उबैदा इब्न जर्राह, तो तमाम शहर के बड़े बड़े लोग उस तरफ दौड़े जिस तरफ अबू उबैदा इब्न जर्राह थे और दरवाजा खोलकर
उनसे अमन की शराय तय करने और अमान तलब की। हजरत अबू उबैदा ने उनको अमान दे दी और पूरा शहर अमान और सुकून के साथ उनको ये इत्मीनान दिला दिया गया कि ये अब मुसलमान तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। लेकिन दूसरी तरफ इस अमान की इत्तला खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु को नहीं थी। वो दूसरे दरवाजे से दमिश्क में दाखिल हुए थे और तलवार के जोर पर थे। और एक अजीब और गरीब खेल ये देखने को मिला कि दो मुसलमान फौजें दमिश्क के ऐन चौक पर आकर मिलती हैं आपस में। एक अमन से दाखिल हो रही होती है, क्योंकि अबू उबैदा इब्न जर्राह अमन देकर आए थे और उनको नहीं मालूम था कि दूसरी तरफ क्या हो रहा है, और खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला की तलवार से खून टपक रहा था और आप फतह करते हुए शहर को यहाँ तक पहुंचे थे। खालिद बिन वलीद का इस्तेदलाल था कि ये मैंने तलवार के जोर पर यह शहर फतह किया है। हजरत अबू उबैदा इब्न जर्राह की दलील ये थी कि ये शहर मैंने अमान देकर हासिल किया। खालिद बिन वलीद ने रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत अबू उबैदा इब्न जर्राह की दलील को तस्लीम कर लिया और ये तमाम शरायत मान ली गई कि इस शहर को अमान दे दी गई है। इस तरह मुसलमानों ने दमिश्क पर भी कब्जा कर लिया। लेकिन दमिश्क की जंग के दौरान कुछ गैर मामूली वाकयात और होते हैं। मदीने में हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु का इंतकाल हो जाता है और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु उनकी जगह खलीफा मुकर्रर होते हैं। दमिश्क की जंग के दौरान ही हजरत उमर ने एक मक्तूब हजरत अबू उबैदा इब्न जर्राह के नाम रवाना कर दिया था, जिसमें हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु की कमांडर इन चीफ की हैसियत से माजूली के अहकाम और ये अहकाम दे दिए गए थे कि अबू उबैदा इब्न जर्राह रजी अल्लाह ताला अन्हु उनकी जगह पर कमांडर इन चीफ हों। अबू उबैदा इब्न जर्राह बहुत ज्यादा दुखी हुए इस खत से, लेकिन अमीरुल मोमिनीन का हुक्म था और जाहिर है फिर इस पर तामील लाजिम थी। जब ये बात हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु को बताई गई, अब यहाँ पे ये कमाल देखें, आप सिर्फ उनका मकाम देखिए और उनका स्टैचर देखिए, तो वो कारनामे देखिए जो वो करते हुए आ रहे थे। पूरे आलम इस्लाम में जो धाक उन्होंने बिठाई हुई थी, दुश्मनों पर जो दहशत तारी की हुई थी, जो मुसलमानों को ये यकीन और ईमान हो चला था कि जिस जंग में, जिस फौज में, जिस लश्कर में खालिद होंगे वो शिकस्त नहीं खाएगा, वो खालिद जब उनको ये कहा जाता है कि आपको माजूल करके एक आम सिपाही बनाया जा रहा है, तो सर आंखों पर तस्लीम करते हैं उसको और बहुत इत्मीनान से कहते हैं कि अगर उमर के लिए लड़ता था तो अब नहीं लड़ूंगा, लेकिन अगर अल्लाह के लिए लड़ता था तो उसी तरह एक सिपाही की तरह अपनी ड्यूटी अंजाम दूंगा। तारीख ने देखा कि उसके बाद खालिद की तलवार उसी तरह चलती रही जिस तरह एक मुजाहिद और एक सिपाही की तलवार चलती रही। ये कैरेक्टर मुझे आज बताइए, दुनिया का कौन सा आज के हमारे हुक्मरानों में, हमारे लीडर्स में, हमारे जर्नैलों में कौन ऐसा है जिसके पास ये कैरेक्टर हो कि अगर उसको रातों रात सिपाही बना दिया जाए तो उसकी सिंसेरिटी, उसके इखलास, उसकी जज्बे कुर्बानी, उसकी जज्बे शहादत में कोई कमी ना हो। जब इस तरह के कमांडर्स होते हैं जैसे खालिद थे, जब इस तरह की फौजें होती हैं कि जो रात के राहिब और दिन के शहसवार होते हैं, जब इस तरह के सिपाही होते हैं जैसे जर्रार थे, तो फिर नई तारीख मुरतब की जाती है, नई जंगी हिकमत अमली लिखी जाती है, नए डॉक्ट्रिन्स लिखे जाते हैं और फिर वो तारीख बनती है कि जैसे हम रोम और पर्शियन एम्पायर के खिलाफ उस वक्त की मुसलमान फौजों की देख रहे थे। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत अबू उबैदा इब्न जर्राह आपस में बहुत ज्यादा अदब और मोहब्बत का ताल्लुक था इनका। और जब खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उनसे ये पूछा कि मेरे लिए अगला हुक्म क्या है, अबू उबैदा इब्न जर्राह ने अगला हुक्म ये दिया कि आप मेरे नायब हैं और नायब की हैसियत से जंग की कमांड आप किया करेंगे। यानी सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु को हुक्म की तामील भी हो गई और हजरत अबू उबैदा इब्न जर्राह ने जंगी हिकमत अमली के हवाले से एज कमांडर इन चीफ जो फैसला किया कि अपनी सारी कमांड, अपने सेकंड इन कमांड को, अपने 2IC को सैयदना खालिद बिन वलीद को देकर जंग फिर भी उन्हीं के हवाले रखी। मुसलमानों को दुख हुआ, मुसलमानों को मलाल हुआ। जाहिर है खालिद बिन वलीद की क्यादत ले लेना कोई छोटी बात नहीं थी, लेकिन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को यह ख्याल होना शुरू हो गया था। आपने बाद में अपनी वजाहत की अपनी कि लोगों को शायद ये शक होने लगा था कि फतह खालिद की वजह से होती है, तो अल्लाह पे उनका तवक्कुल कमजोर हो रहा था, इसलिए मैंने ये कदम उठाया, मेरे दिल में खालिद के लिए ज़ाती तौर पर कोई दिक्कत नहीं। और उस बात की गवाही तारीख में दी है बाद में कि खालिद बिन वलीद और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के बाद के आपस की, चूंकि दोस्त थे, आपस के इख्तलाफात इनके थे, लेकिन इख्तलाफात इनके अल्लाह के दीन के तहत, कभी कोई ऐसा इख्तलाफ नहीं हुआ कि जिससे फितना फैले या कोई दिक्कत हो, और दोनों आपस में बहुत ज्यादा इज्जत, मोहब्बत, प्यार और एहतराम बराबर रखते थे। ये आपस में दोस्त भी थे तकरीबन हम उम्र, और दोनों ही माशाल्लाह जो पर्सनालिटीज अगर आप देखें सैयदना उमर की और सैयदना खालिद की, तो ये बात समझ में आ जाती है कि ये दो तलवारें अपनी अपनी जगह पर चमकती थी।
لیکن دمشق فتح ہونے کے بعد اب بازنطینی حکمرانوں کو بائزنٹائن حکمرانوں کو ہرقل کو یہ یقین ہو چلا تھا کہ سیریا اب اس کے ہاتھ سے نکلنے والا ہے. ان کے لیے یہ ایسا دہشتناک خبر تھی, ایک ایسا نائٹ میئر تھا, ایک ایسا خواب تھا جس کا یہ تصور بھی کبھی نہیں کر سکتے. وہ مسلمان جس کو کچھ عرصے پہلے تک یہ صرف پیسوں پہ, روپے اور دولت پہ اور پہ ہی لالچ میں خرید کر یہ دھمکا ڈرا کے نکالنے کے موڈ میں تھے, اب حالت یہ تھی کہ ان کی اپنی سلطنت, ان کے اپنا امپائر, ان کے اپنے سلطنت کا سب سے خوبصورت اور زرخیز صوبہ ان کے ہاتھ سے نکلنے والا تھا. لیکن ابھی ان میں دم باقی تھا. تمام عیسائی دنیا میں, تمام بازنٹائن امپائر میں اعلان جنگ کرا دیا گیا. دنیا کے ہر کونے سے لشکر اور فوجی پہنچنا شروع ہوئے, اور جیسے ہم نے عرض کیا کہ پہلی صلیبی جنگ کی تیاری وہی کال دی گئی, کیونکہ اب بیت المقدس خطرے میں تھا اس کے بعد, کیونکہ بیت المقدس ان کے لیے ایک بہت بڑی متبرک جگہ ہے. ان کو یہ معلوم تھا کہ مسلمانوں نے جب دمشق پر قبضہ کر لیا ہے تو بیت المقدس اب ان کی زد میں ہوگا. اسی طرح جس طرح بعد کی آنے والی صلیبی جنگوں میں کال دی گئی مسلمانوں کو اس ارض مقدس سے نکالنے کی, اسی طرح اس دور میں ہرقل نے ایک عام اعلان جنگ کرایا اور لشکر پوری دنیا سے پہنچنا شروع کیا, اور ایک بہت بڑا لشکر جرار تیار کیا گیا. تقریباً 2.5 لاکھ اس کے اندر سپاہی تھے. اس سے بڑا لشکر بائزنٹائن امپائر نے اس سے پہلے تیار نہیں کیا تھا. پرشین جب ایرانی سلطنت چونکہ ان کے تصادم ہوا کرتے تھے تو وہ عراق کی سرحدوں تک, شام کی سرحدوں تک رہا کرتے تھے. اب ایک فیصلہ کن مارکے کا وقت آ گیا تھا, جس کو تاریخ جنگ یرموک کے نام سے یاد کرتی ہے. انسانی تاریخ میں کسی ایک جنگ نے اتنا فیصلہ کن کردار ادا نہیں کیا جتنا جنگ یرموک نے ادا کیا. اس بات میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ آج جو تاریخ مرتب ہوئی ہوئی ہے دنیا میں, اس کا تمام تر, اس کی بنیاد, اس کی جڑ, اس کی ایسنس, اس کی روح جنگ یرموک سے شروع ہوئی. اگر جنگ یرموک میں بائزنٹائن امپائر یا صلیبی یا کروسیڈرز جو پوری دنیا سے جمع ہو کر آئے تھے وہ کامیاب ہو جاتے تو ان کا اگلا ہدف براہ راست مدینہ کی اسلامی ریاست ہے. مسلمانوں کو یہ بات معلوم تھی, لہذا جب یرموک پر دشمنوں نے اپنا اجتماع کرنا شروع کیا تو مسلمان مدینہ تک بے چین ہو گئے, اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام مسلمان علاقوں سے مجاہدین طلب فرما کر یرموک کی طرف روانہ کیے, سیدنا خالد بن ولید اور سیدنا ابو عبیدہ ابن جرہ کی قیادت میں. اور رومنز نے بھی تمام بائزنٹائن امپائر میں اعلان جنگ کرایا, اور 2.5 لاکھ کے قریب ایک لشکر جرار تیار ہو کر مسلمانوں کے مقابلے کے لیے آیا. اس سے پہلے جیسے ہم نے عرض کیا کہ جنگ اجنبین میں ان کو شدید شکست دوچار ہونا پڑا تھا, دمشق ان کے ہاتھ سے نکل گیا تھا, اور یرموک میں اگر رومنز کو شکست ہوتی تو اس کا مطلب تھا کہ بیت المقدس اور شام کا صوبہ بائزنٹائن امپائر کے ہاتھ سے, ہرقل کے ہاتھ سے نکل جائے. یہ آخری امید تھی, اور اس کے بعد صرف مصر ان کے ہاتھ میں رہ جائے گا مڈل ایسٹ میں. شام تقریباً ان کے ہاتھ سے نکلا چلا تھا, اور ظاہر ہے کہ اسی وجہ سے انہوں نے اپنی جو لشکر یرموک میں وہ لے کر آئے, اس سے پہلے اتنا بڑا لشکر بائزنٹائن امپائر کی تاریخ میں جوابی. دریا یرموک کے کنارے لڑی جانے والی اس جنگ نے تاریخ کا پانسہ پلٹ دیا. رومنز کو اپنی تعداد پر اتنا گھمنڈ اور غرور تھا کہ انہوں نے ایک فاش غلطی کی جو جنگی اور حربی حکمت عملی میں ایک ڈیزاسٹر کہا جا سکتا. انہوں نے جو یرموک کا میدان سلیکٹ کیا جہاں پہ اپنی فوجوں کو انہوں نے پڑاؤ ڈالنے کے لیے کہا, اس کے تین اطراف میں دریائے یرموک, اور ایک اطراف صرف طرف صرف سامنے سے کھلی ہوئی تھی جہاں پر فوراً مسلمان فوج آ کر راجمان ہوئی, مسلمانوں نے قبضہ کر لیا. صرف ایک پشتی کا ایک چھوٹا سا راستہ تھا جو رومن فوج کے پشت کی طرف جس کا راستہ نکلتا تھا, اور ان کا خیال یہ تھا کہ جب 2.5 لاکھ کی فوج کے ساتھ ہم 40,000 مسلمانوں کے مقابلے پر آئے ہیں تو پسپائی یا شکست کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. جیسے ہم نے عرض کیا
سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو جنگی حکمت عملی تھی وہ اس قدر جدید اور اتنی نئی تھی کہ اس وقت کے تمام مروجہ جنگی قوانین اس کو سمجھ جیسے قاصر، یعنی ظاہراً کسی قانون کے مطابق 40,000 بے سر و سامان فوج 2,50,000 کی فوج پر قابض نہیں ہو سکتی، اور ظاہر ہے یہی وہ گھمنڈ تھا، یہی وہ تکبر تھا، یہی وہ ایروگنس تھی کہ جو بڑی سپر پاور کو ہوتی ہے جب وہ ایک چھوٹی فوج کے مقابلے پر آتے ہیں. یرموک کی جنگ 6 دن چلی. اس 6 دن کی جنگ نے تاریخ کا پاسا بدل دیا. یہ پہلا موقع تھا کہ جب مسلمانوں نے اپنی صف بندی قبائلی بنیادوں پہ، یعنی غیر معمولی بات تھی، کیونکہ جتنا دباؤ دیکھا جا رہا تھا دشمن کی طرف سے آئے گا، جتنا یہ محسوس کیا جا رہا تھا کہ اس طوفان کو روکنا تقریباً ناممکنات میں سے ہوگا، بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ فکر مند اور پریشان تھے. اس تمام کیفیت میں قیادت حضرت ابو عبیدہ ابن جرہ نے سیدنا خالد بن ولید کے حوالے کر، اس بات کے باوجود کہ سپریم کمانڈر ابو عبیدہ ابن جرہ تھے، لیکن وہ یہ دیکھ چکے تھے، یہ جان چکے تھے کہ اس موقع پر فوجوں کی ترتیب خالد ہی کے ہاتھ میں ہو سکتی. 40,000 کی فوج کو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہزار ہزار کے تقریباً 40 دستوں میں تقسیم کیا، ہر ایک کے کمانڈر مقرر کیے، اپنے ہراول دستے کو الگ کیا، اپنا ریزرو الگ قائم کیا، میمنا میسرا قلب جو رائٹ لیفٹ ونگرز سینٹرل، ان تمام کو ری آرگنائز کیا، اپنے کمانڈرز اپوائنٹ کیے، اور ایک ایسی جنگ کی تیاری کی کہ جو اس سے پہلے خود سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی نہیں لڑی تھی. آئیے تھوڑا سا مسلمان فوج کے بارے میں بھی دیکھیں. 2,50,000 تو رومنز ہیں، تقریباً 40,000 کے قریب مسلمان فوج، اس میں 1,000 صحابہ تھے اور 100 کے قریب وہ صحابی تھے جو جنگ بدر میں شریک ہوئے. بدری صحابیوں کی اتنی بڑی تعداد اس سے پہلے کسی ایک جنگ میں اس کے بعد جمع نہیں ہوئی تھی. اس جنگ میں اکرمہ بن ابو جہل، ابو جہل کے بیٹے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایمان کی دولت سے سرفراز کیا اور مسلمان فوج میں کمانڈر کے حیثیت سے متعین تھے. زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو عبیدہ ابن جراح، خالد بن ولید، بڑے بڑے مجاہد، بڑے بڑے سپہ سالار، بڑے بڑے نام، یعنی اسلام نے اپنے تمام جگر گوشے اس جنگ میں شامل کر دیے تھے. اور یہ تھریٹ مسلمانوں کو معلوم تھا کہ اگر یہاں پہ اللہ نہ کرے شکست ہوتی ہے تو پھر براہ راست رومن اپنا انتقام لینے کے لیے مدینے کی طرف چڑھائی کریں گے. بائزنٹائن امپائر نے پہلے ارادہ یہ کیا تھا کہ جس طرح مسلمان دستے پورے شام میں مختلف جگہوں پہ بکھرے ہوئے تھے، اور ان کا ارادہ یہ تھا کہ بہت بڑی طاقت لے کے مسلمان دستوں کو گھیر لیا جائے اور ایک ایک کر کے ان کو انہیلیٹ کیا جائے، ختم کیا جائے. یہی حکمت عملی خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ یرموک میں رومن فوج کے خلاف اپلائی کی. مسلمانوں کے پاس ظاہر ہے کیولری تھوڑی تھی، تقریباً 10,000 یا 12,000 کے قریب سوار تھے، باقی پیادے تھے، اور رومن فوج تقریباً 2,50,000 کا لشکر تھا. یہاں پہ صرف اس صورت میں مسلمان کامیاب ہو سکتے تھے کہ جب کیولری کو بہت ہی موبائل طریقے پہ استعمال کیا جائے، یعنی اس سے پہلے کسی جنگ میں اس طرح کیولری کو استعمال نہیں کیا گیا جس طرح سیدنا خالد بن ولید نے اس جنگ میں استعمال کیا. جنگ گھمسان کی اور شدید، اتنی شدید کہ لڑائی کے 3rd day حال یہ ہو گیا تھا کہ مسلمانوں کی صفیں اکھڑ گئیں اور آرمینین فوج جو اپنے بادشاہ کی کمانڈ میں لڑ رہی تھی اس حد تک آگے آ چکی تھی کہ مسلمانوں کے عورتوں کے خیموں تک مسلمان پیچھے ہٹ گئے تھے اور آرمینین اور رومنز وہاں تک پہنچ گئے. یہ بہت نازک موقع تھا، اگر اس موقع کے اوپر تھوڑا سا اور دباؤ مسلمانوں پر پڑتا تو مسلمانوں کے پاؤں اکھڑ جاتے. یعنی پہلی مرتبہ اس پوری سیرین کیمپین میں مسلمان شکست کے اتنا قریب آئے. لیکن اللہ کی طرف سے تائید یہ ہوتی ہے کہ دشمن کے کمانڈرز، ان کے جنرل اس ایڈوانٹیج کو پش نہیں کر سکے. دشمن کی کیولری اپنی جگہ پہ رہی، دشمن کی کیولری فلینکنگ اٹیک نہیں کر سکی، اور جو انفینٹری نے، آرمینین انفینٹری نے جو پریشر بلڈ کیا تھا مسلمانوں کے خیموں پہ، مسلمانوں کی صفوں پہ، مسلمانوں کے سینٹر پہ، اس ایڈوانٹیج کو استعمال نہیں کیا جا سکتا دشمن کی طرف سے. لیکن اس سے بھی زیادہ جو غیر معمولی بات ہوتی ہے، اس مقام پر مسلمان عورتیں اپنے خیموں کے ڈنڈے نکال لیتی ہیں اور ان تمام مسلمانوں کو اور مجاہدین کو مارنا شروع کرتی ہیں کہ جو میدان جنگ کے پریشر سے پیچھے ہٹ رہے ہیں، اور عورتیں غیرت دلاتی ہیں مجاہدین کو اور مسلمانوں کو کہ واپس لوٹو اور جنگ میں شریک ہو جاؤ. اس موقع پر ایک فیصلہ کن موقع آ پہنچا تھا. اکرمہ بن ابو جہل بہت زور سے آواز لگاتے ہیں، من یبائی الموت،
कौन है जो मौत पर मेरे साथ बैत करता, यानी अब सुसाइड ऑपरेशंस की बारी आ गई। हालात इस हद तक नाजुक हो चुके थे जिसको आम आज की इस्तलाह में सुसाइड ऑपरेशन कहा जाए। बुनियादी तौर पर खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु की फौज के 400 नौजवानों ने हजरत अकरमा बिन अबू जहल की इस आवाज पे लब्बैक कहा और ये दस्ते जिस जांफरोशी से, जिस जांबाजी से लड़े। इस मौके पर तारीख ने देखा कि जंग का पासपड़ लड़ता शुरू होता है और वो प्रेशर जो मुसलमानों के खेमों तक पहुंच गया था आहिस्ता आहिस्ता इसको पीछे हटाना शुरू कर दिया जाता है। अपनी सफों को रीऑर्गेनाइज करते हैं, मुसलमान अपनी कैवलरी को इस्तेमाल करना शुरू करते हैं। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु फिर रीऑर्गेनाइज करके कैवलरी को दुश्मन की इन्फेंट्री पे इस तरह डालते हैं कि इन्फेंट्री दबाव में आ जाती है और जब दुश्मन की कैवलरी मूव करती है मुसलमान कैवलरी को रोकने के लिए, ये कैवलरी डिसंगेज करती है और दुश्मन की कैवलरी को रोककर उसको पीछे हटाती है और जब दुश्मन की कैवलरी पीछे हटती है तो दोबारा वहां से मुसलमान कैवलरी डिसंगेज होकर फिर इन्फेंट्री पर अटैक करती है। मोबाइल कैवलरी का इस तरीके से फ्लैंकिंग इस्तेमाल इससे पहले मुसलमानों ने किसी जंग में नहीं किया। और खालिद बिन वलीद का ये मिलिट्री जीनियस, यानी एक किस तरह के ये मूव्स थे कि जो स्टन करके रख दिया, गैर मामूली तौर पर शस्त्र रह गए, दंग रह गए दुश्मन के तमाम कमांडर कि जब उनकी सफे एक एक करके पलटना शुरू। जब मुसलमान पांचवें दिन इस हालत तक पहुंच चुके थे तो रोमन फौज थक चुकी थी, उनके जनरल हिम्मत हार चुके थे और उसके इशारा मुसलमानों को इस तरह मिला कि रोमन फौज के कमांडर ने हजरत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ एक पैगाम भेजा कि जंग को हम चंद दिनों के लिए रोक देते हैं ताकि सुलह की पीस डील की जा सके, सुलह की शरायत तय की जा सके। जबकि सुलह का मशवरा हजरत खालिद बिन वलीद से लिया गया तो आपने इसको फौरन रद्द कर दिया और फरमाया कि हमें इस कज़िये को खत्म करने में बहुत ज्यादा जल्दी है, अब हम ज्यादा देर नहीं करेंगे। अब ये खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को वाज़ेह हो चुका था कि फैसला कुन जंग का वक्त आ गया। पर अब आप ये देखिए एक गैर मामूली मिनूवर जो उन्होंने किया, अपनी तमाम कैवलरी को एक जगह जमा किया, 8,000 मुसलमान घुड़सवार मुजाहिद एक सफ में आ गए और रात की तारीकी में आपने खामोशी से 500 घुड़सवार उस खुश्की के रास्ते पर भिजवा दिए जो रोमन लश्कर के पीछे था और दरियाए यरमूक के तरफ बनता था। यानी खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु को यकीन हो चला था कि अगले दिन मैं इस जंग को खत्म कर दूंगा और जब रोमन फरार होने का रास्ता अख्तियार करेंगे, तीन अतराफ में तो दरिया है, सिर्फ एक तरफ उनको छोटा सा खुश्की का रास्ता मिलता था, जब वो उस तरफ जाने की कोशिश करेंगे तो वहां पे हजरत जर्रार 500 घुड़सवारों के साथ उनके मुंतजर होंगे। अभी जंग शुरू भी नहीं हुई और हजरत खालिद बिन वलीद की कैलकुलेशन इतनी खूबसूरत है, इतनी मुकम्मल है कि आपने पहले ही कमीन गांवों में दुश्मन की पुश्त पे उसकी सफों के पीछे हजरत जर्रार को 500 घुड़सवारों के साथ छुपा दिया। फिर वही हुआ उसकी तवक्को थी। अल्हम्दुलिल्लाह जब अल्लाह की तलवार चलना शुरू हुई है छठे दिन तो रोमन फिर उसको बर्दाश्त न कर सके, हजारों की तादाद में काटे गए, तो दरिया यरमूक भी गिरे, तो फरार होने की कोशिश की, हत्ता के उनका कमांडर इन चीफ भी जंग में कत्ल कर दिया। अल्लाह का खास करम नाजिल हुआ, मुसलमानों ने और खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इस बेब्रेक तरीके से कत्लेआम किया रोमन का। इसके बाद उनकी कमर मुकम्मल तौर पर तोड़ दी गई। जब उन्होंने फरार का रास्ता अख्तियार करने की कोशिश की तो आगे हजरत जर्रार अपने 500 घुड़सवारों के साथ उनके मुंतजर, उन्होंने वहां उनको काटना शुरू किया।
अल्हम्दुलिल्लाह हजरत अबू उबैदा इब्न जर्राह ने जब मुबारकबाद दी खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु आके वो आकर तो इस फतह को फतह उल फुतूह कहा, यानी जंगों को कामयाबियों की कामयाबी, फतूहात की फतह। और वाकई तारीख इस्लाम में जब से मुसलमानों ने अपनी सरहदों से बाहर निकलने के बाद मिलिट्री कैंपेन शुरू की तो यरमुक से ज्यादा फैसला कर और यरमुक से ज्यादा खुर्रेज जंग जिसमें मुसलमान तकरीबन शिकस्त खा गए थे और हजरत अकरमा बिन अबू जहल अगर उनकी मौत पर बैठ 400 जवान न करते उस वक्त जंग का पांसा नहीं पलटा जा सकता। वो जख्मी थे, हजरत अकरमा और उनके बेटे दोनों से भी जख्मी थे, बाद में उन्हीं जख्मों की ताद में लाके शहीद हुए। लेकिन इस फतह की खुशखबरी हजरत खालिद बिन वलीद ने उनको खुद सुनाई और खुद सुना के लश्कर ने जब अपने आप को रीऑर्गेनाइज किया, रीग्रुप किया, फतह की खुशखबरी जब मदीने पहुंचती है माशाल्लाह अपनी खुशियां मनाई जाती हैं, अल्लाह का शुक्र अदा किया जाता है। अब मुसलमानों के पास शाम का कोई और किला ऐसा नहीं था जो रुकावट डाल सकता। जब बाइजेंटाइन हुक्मरान ने यरमुक में शिकस्त का हाल सुना तो अपने तमाम घर बार बीवी बच्चों साजो सामान के साथ उसको दुनिया चला गया और जाते जाते अलविदा कर गया शाम को, गया शाम की सरजमीन, आज से तू मेरे लिए दुश्मन है, अब दोबारा मैं तुझे कभी नहीं देख पाऊंगा। और यही हुआ, बैतुल मक्का शरीफ एक आखिरी किला रह गया। अब यहां से मुसलमान दस्ते सैयदना खालिद बिन वलीद और अबू उबैदा इब्न जर्राह की क़यादत में बैतुल मक़द्दस पहुंच गए। बैतुल मक़द्दस का मुहासरा कर लिया गया लेकिन वहां के लोगों ने देख लिया था कि अब जंग महाल है, अमन की शरायत तय की गई। लेकिन शर्त उन्होंने ये लगाई कि हम ये चाहते हैं हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु मदीने से खुद तशरीफ लाकर बैतुल मक़द्दस का कब्जा अपने हाथ में। यहां से वो मशहूर वाकया शुरू होता है कि जब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु मदीने शरीफ से चलना शुरू करते हैं सिर्फ एक गुलाम को साथ लेते हैं और एक ऊंट होता है। आधे रस्ते सैयदना उमर ऊंट पर सवारी करते हैं और आधे रस्ते पैदल चलते हैं जब उनका गुलाम ऊंट पर सवारी करता है। और जब बैतुल मक़द्दस शरीफ पहुंचते हैं तो हाल ये होता है कि सैयदना उमर के पैदल चलने की बारी थी और उनका गुलाम ऊंट पर बैठा हुआ। इस शान से मुसलमानों के खलीफा और इराक और शाम के फातह मुसलमान सुप्रीम कमांडर बैतुल मक़द्दस के दरवाजे पर पहुंचते हैं। ईसाइयों की किताबों में ये लिखा हुआ था कि जो फातह इस शहर को कब्जा करेगा, फतह करेगा, वो इसी शान से चलता हुआ आएगा कि उसके नौकर और गुलाम ऊंटों पर और वो पैदल चल रहा होगा। बहुत मोहब्बत और प्यार के साथ पूरा शहर हवाले कर दिया गया सैयदना उमर के। एक ईसाई गिरजे में जब मुसलमान सैयदना उमर के साथ तिजारत कर रहे थे, उसको देख रहे थे, नमाज का वक्त हो चला। उस ईसाई ने कहा सैयदना उमर से कि आप यही नमाज अदा कर ली। हजरत उमर ने फरमाया कि अगर मैंने यहाँ नमाज अदा कर ली तो उसके बाद तमाम गिरजे और इबादत गाहें मुसलमान मस्जिदों में तब्दील कर लेंगे। हजरत उमर ने बाहर निकल कर नमाज अदा की और वो जगह बाद में वहां पर एक मस्जिद बना दी गई जिसे मस्जिद उमर का नाम दिया गया। कई सौ साल के बाद जब सलीबियों ने बैतुल मक़द्दस पर कब्जा किया सलीबी जंगों में, ये मस्जिद उमर वो मकाम है कि जहां मुसलमानों का खून घोड़ों के घुटनों तक आ गया। चंद सौ साल पहले जब सैयदना उमर ने बैतुल मक़द्दस शरीफ फतह किया उस वक्त एक एक फर्द को अमान दे दी गई और जब तमाम मकामी आबादी ने ये ख्वाहिश की कि हम यहाँ से निकल कर कुछ दुनिया जाना चाहते हैं, उनको पूरे रास्ते पहरे बिठा दिए गए समुंदर तक कि किसी का माल और अखबार न लूटा जा सके, न किसी की इज्जत पे हाथ डाला जा सके। इस हिफाजत और इस अदल और इस शान के साथ तमाम उन गैर मुस्लिमों को कि जो
अमन की शरायत के तहत निकल के जाना चाहते थे, उनको जाने की इजाजत दे दी। बैतुल मक़दस शरीफ की फतह के बाद सिर्फ हम्स का एक शहर रह गया और वो भी बहुत जल्दी मुसलमानों ने फतह कर लिया। हज़रत अबू उबैदा इब्न जर्राह ने उसको अपना मरकज बनाया। हज़रत उमर बैतुल मक़दस की फतह के बाद वापस मदीना तशरीफ ले आए। लेकिन कुछ ही अरसे के बाद एक फितना और खड़ा हुआ कि जब रोमन्स ने एक आखिरी कोशिश की, 2,00,000 का लश्कर जर्रार तैयार किया और मिस्र के रास्ते हमलावर होने की कोशिश की शाम की तरफ और खुसूसन हमस के शहर की तरफ, जहाँ पे हज़रत अबू उबैदा इब्न जर्राह सैयद खालिद बिन वलीद अपने छोटे से लश्कर के साथ क़याम फरमा रहे थे। इंतहाई परेशानी और घबराहट मुसलमानों में पैदा हो गई। हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने वॉर काउंसिल तलब की, मशवरा तलब किया गया और ये फैसला किया गया कि पूरी मुमलिकत से इमदाद तलब की जाए, हत्ता के खलीफा को भी खत लिखे गए और ये फैसला किया गया कि क़िला बंद होकर लड़ा जाएगा। हज़रत खालिद बिन वलीद के सामने जब ये प्रपोजल दिया गया तो आप जलाल में आ गए। आपने कसम खाई कि आप कभी भी क़िला बंद होकर जंग नहीं करेंगे और दरख्वास्त की खालिद हज़रत अबू उबैदा से, हमें इजाज़त दीजिए कि हम बाहर निकल कर खुले मैदान में दुश्मन का मुकाबला करें, इससे बड़े बड़े लश्करों को हम पहले तबाह कर चुके हैं, ये बहुत मामूली बात है। उनके साथ जो शाह सवार थे वो तमाम इस बात पर राजी हुए कि खुले मैदान में जंग की जाए। हज़रत अबू उबैदा भी राजी हुए और मुसलमानों ने हम्स के शहर से बाहर निकलकर अपनी सफ़े रास्ता की। खालिद बिन वलीद को एक मुकदमतुल जेश के साथ यानी खरावल दस्ते के साथ आगे भेजा गया कि जाके दुश्मन की नकलो हरकत मालूम करो। और आप यकीन करेंगे फिर उसके बाद क्या हुआ? सिर्फ अपने छोटे से कैवलरी के साथ, छोटे से हरावल दस्ते के साथ, एक बड़े फाइटिंग पेट्रोल के साथ खालिद बिन वलीद जाते हैं सिर्फ जायजा लेने के लिए और दुश्मन पर इस तरह टूट के गिरते हैं कि 2,00,000 का लश्कर साफ कर देते हैं। और जब हज़रत अबू उबैदा अपने जर्रा अपने सफ़ों की तरतीब दे रहे होते हैं दुश्मन से मुकाबले के लिए तो खालिद वापस आके सलाह देते हैं कि दुश्मन का सफाया कर दिया गया। अबू उबैदा अपने जर्रा सिद्धे में गिर जाते हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं और अल्लाह की तलवार ने एक दफ़ा फिर अल्लाह के दीन की आग लगा दी। खालिद बिन वलीद उसके बाद हम्स में ही क़याम फरमाए। नायब कमांडर की हैसियत से उनका ओहदा अपनी जगह पर कायम था। अल्लाह ताला ने जो वसूल की, जो माल जो उनको गनीमत में से हिस्सा मिला करता था, खुद चूंकि आला जर और तकसीम करने वाले, यतीमों विवाह मस्किनों की मदद करने वाले और जो को जिस पर दिल आता था उसको बेतरे खर्च भी करते, बहुत सारे लोगों ने इसकी शिकायतें भी फिर आप करना शुरू की हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कि हज़रत खालिद बिन वलीद इसराफ करते हैं माल में। ये शिकायतें जब हज़रत उमर तक पहुँची फिर आपने इस पर कुछ फैसला किया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास जब हज़रत खालिद बिन वलीद की बहुत ज़्यादा शिकायतें पहुँचना शुरू हो गईं और उससे पहले भी हज़रत उमर को यह ख्याल था, जिसकी वजह से आपने हज़रत खालिद बिन वलीद को माजूल किया था सिपा सलारी से, कि लोगों को बहुत ज़्यादा ईमान होने लगा था खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ऊपर और हज़रत उमर का ख्याल ये था कि इससे शायद अल्लाह के तवक्कुल पर भरोसा और अल्लाह के भरोसे पर कमी वाक़ हो, तो हज़रत खालिद बिन वलीद को जंगी खिदमात से माजूल कर दिया गया और उनको मदीना तलब किया गया ताकि बातचीत की जाए। इससे खासा इख्तलाफ पैदा हो गया मुसलमानों में, बनो गुस्सा भी हुआ, इख्तलाफ भी हुआ, आपस में खासे इख्तलाफात भी पैदा हो गए। लेकिन खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला उन्होंने हर मौके पर खलीफा के हुक्म की अताअत की, जो अहकामात उनको दिए गए, किसी किस्म की कोई खाना जंगी, किसी किस्म का कोई इख्तलाफ, किसी किस्म का कोई झगड़ा, और उस अल्लाह के मुजाहिद ने सैफुल्ला ने अपनी बाकी जिंदगी हम्स में गुजारने को तरजीह दी और हम्स के शहर में ही आपने 21 हिजरी में इंतकाल फरमाया। वो आपके इंतकाल का ही वाकया था कि जब उसकी इत्तला मदीना पहुंचती है तो घर घर कोहराम मच जाता है। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को जब हजरत खालिद बिन वलीद के इंतकाल की इत्तला पहुंची तो आप खुद भी सख्त रंजीदा हुए और आपने अहले मदीना को इजाजत दी कि खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु अबू सुलेमान के ऊपर रोया जा सके। हजरत खालिद बिन वलीद को जब कब्र में उतारा जा रहा था तो सहाबा तो रो रहे ही थे, उनका घोड़ा अश्कर जिसके ऊपर तमाम जंगें उन्होंने लड़ी, देखने वालों ने देखा कि अश्कर की आंख से भी आंसू जारी। एक घोड़े का
अपने सवार के लिए, अपने मालिक के लिए इश्क और प्यार और मोहब्बत का ये मंजर बहुत ज्यादा हैरान कर था लोगों के लिए। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु के तरके में सिर्फ हथियार, तलवारें, सिर्रें और नेजे नहीं, और एक गुलाम वफादार जो इनके साथ हमेशा से कायम, हमेशा से रहा था। अल्लाह की ये तलवार जिसने दो बड़ी अजीम और शान सल्तनतों के चिराग बुझाए, रोमन और पर्शियन एम्पायर, जब उसका इंतकाल होता है उसके हाथ खाली, जो कुछ उसने कमाया उसने अल्लाह की राह में तकसीम कर दिया। सारी जिंदगी मैदान जंग में गुजारी, कोई जुमा साहबाबाद में कसम खाते हैं कि कोई जुमा हमने ऐसा नहीं पढ़ा शाम में और इराक में कि दो जुमों के दरमियान हम कोई नई जगह फतह ना कर लेते। और बड़े बड़े जलील कदर साहबा ने इस बात की गवाही दी, उस रूहानी ताल्लुक की जो हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। हजरत तलहा ने एक मौके पर यह वाकया भी बयान किया, और हजरत तलहा उन साहबा में से हैं जो अशराए मुबशरा में से, अशराए मुबशरा में पहले चार खुलफा सैयदना अबू बकर, सैयदना उमर, सैयदना उस्मान, सैयदना अली, हजरत साद, सईद, तलहा और जुबैर, और अब्दुर्रहमान बिन औफ और अब्दुर्रहमान और अबू उबैदा इब्न जर्राह, ये 10 साहबा। हजरत तलहा ने ये वाकया सुनाया साहबा को बाद में। एक मौके पर खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु को 40 सवारों के साथ रूमियों के इलाके में भेजा गया, और वो दुश्मन की एक बहुत बड़ी फौज के नरगे में आ गए, और वाकई उनकी सूरत हाल बहुत खतरनाक हो गई थी। इस मौके पर हजरत अबू उबैदा इब्न जर्राह को ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, और आपने उनको आगाह किया कि उस मकाम पर खालिद परेशानी में है, जाओ उसकी मदद करो। हजरत अबू उबैदा इब्न जर्राह एक लश्कर लेकर गए खालिद की मदद की वहां पर। ये वो रूहानी ताल्लुक था हजरत खालिद बिन वलीद का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, जिसकी बरकत हम पहले भी बात कर चुके हैं कि हजरत खालिद हर वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक कुछ उनके बाल शर जो हज के मौके पर खालिद ने उठाए थे अपनी टोपी में सीके फिरो के अपने सर से लगा के रखते थे, अपने जिस्म से हर वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो लम्स उनके साथ कायम रहता था, और वो उनकी असल ताकत थी जिसको वो खुद एक्नॉलेज करते हैं। हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हु के सर से जब वो टोपी गिर गई तो आपने उसके लिए पूरी जंग मुसल्लत की, काउंटर अटैक किया, रोमन के ऊपर हमला किया, शहीद करवाए लोग, लेकिन वो टोपी रिकवर की और जवाब यही दिया कि तुम इसको टोपी समझते हो, ये मेरी असल कुव्वत और ताकत का सच चश्मा है, अल्लाह इसके जरिए मुझे फैज़ व बरकात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के देता। हज़रत उबैदा रजी अल्लाह ताला अन्हु वाले वाक़े में भी कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको डायरेक्ट किया, उनको हिदायत दी कि जाओ खालिद की मदद करो, बहुत बड़ी दलील है, और ये गवाही हज़रत तलहा की दी हुई है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक खास ताल्लुक अल्लाह की तलवार से था, जिसको अल्लाह की तलवार बनाने में खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ खैर चाहती है। Oh, shit.